बलगमी, खांसी, हरा नज़ला घरेलू उपचार से मात्र 50 रुपये में ठीक करें। खांसी कहने के लिए बहुत छोटी बीमारी है, लेकिन शरीर के सारे सिस्टम को प्रभावित करती है। तेज नज़ला खांसी जुकाम से नाक से पानी बहने के बाद हरा मलगम बनना शुरू हो जाता है। इसके लिए निम्न उपचार किया जा सकता है। उपचार नंबर 1, 11 पत्ते तुलसी के, 7 काली मिर्च, 7 काला मुनक्का, 7 ग्राम गेहूं के आटे का चोकर, 7 ग्राम मुलहटी, 5 ग्राम बनफसा के फूल लेकर 300 ग्राम पानी में उबाल लें। 100 ग्राम रहने पर ठंडा कर छान लें, फिर गर्म करें और बताशे डालकर रात को सोते समय गर्म गर्म पी जाएं। पीने के बाद हवा नहीं लगनी चाहिए। 3-4 दिन लें, कैसी भी खांसी हो ठीक हो जाती है। उपचार नंबर 4, सेंधा नमक की 100 ग्राम की डली लें, उसको आग में या गैस पर गर्म करें। जब नमक की डली लाल हो जाए तो चिमटे से पकड़ कर 1 कप पानी में डाल लें। नमकीन गर्म पानी को एक ही बार में पिएं। 2-3 दिन पीने से खांसी, विशेषकर बलगम वाली खांसी को पूर्ण आराम आ जाता है। एक बार काम में लेने के बाद नमक की डली को धूप में सुखा लें। इस प्रकार इसे बार बार काम में लिया जा सकता है। ध्यान रहे, बीपी के मरीज इसे ना लें। उपचार नंबर 3, पीपर छोटी 1 भाग, बेहड़ा 2 भाग, चूर्ण शहद या मिश्री की चाशनी में चाटने से सभी प्रकार की खांसी मिट जाती है। सभी उपचार घरेलू हैं। मात्र 1 चुटकी 2 चुटकी प्रातः खाली पेट व सायं खाली पेट केवल 7 दिन लें। उपचार नंबर 4, धनिए के दाने को आटे की तरह पीस लें, फिर 2 ग्राम की मात्रा में धनिया 10 ग्राम शहद में चाटें, ये खांसी दूर हो जाएगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप देवभूमि इंडिया चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें। हमारा चैनल देवभूमि इंडिया जनहित के कार्य में लगा है। धन्यवाद।